भाई अभी जो ये वीडियो वायरल हो रही है, इसके पीछे का राज जानकर आप दंग रह जाएंगे। इसमें ईरान और अफगानिस्तान की एक जबरदस्त चाल दिखाई दे रही है। उन्होंने एयरबेस के रोड पर ही फाइटर जेट जैसा दिखने वाला पूरा आकार का पेंट कर दिया है, बिल्कुल असली जैसा। ऐसा इसलिए किया है ताकि ऊपर से जब सैटेलाइट या दुश्मन की जासूसी नजर पड़ती है तो उन्हें लगता है कि यहाँ असली लड़ाकू जहाज खड़े हैं। दरअसल यही चाल अमेरिका के साथ भी हुआ था, क्योंकि अमेरिका ने ईरानी बेस पर हमला कर दिया था, ये सोचकर कि वहां फाइटर जेट खड़े हैं। लेकिन बाद में पता चला कि वो असली जहाज नहीं, बल्कि सिर्फ जमीन पर बनी एक पेंटिंग है। मतलब साफ है भाई कि आज की लड़ाई सिर्फ हथियारों से ही नहीं, दिमाग से भी लड़ी जा रही है।